हे प्रभु, धरती संकट में है, मेरी बात मानो तो उठा लो, मुझे नहीं, ये लोंडे वाली लोंडिया को। हे प्रभु जगन्नाथ स्वामी, ये क्या हुआ? कोई लोंडिया लोंडिया से शादी कर रही है तो कोई लोंडे लोंडे से। ये सब मुझसे देखा नहीं जा रहा है। आपसे विनती होगी कि धरती को नरकलोक की आग में डाल दो ताकि ये बकचोदी बंद हो जाए। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? ये बकचोदी मैं नहीं देख सकता। तुम ही लोग कमेंट में बोलो। बाय बाय, टाटा।